तो बनायो है सालिग्राम ले हाथ में, रविदास से बचने सालग्राम अपने अपने हाथ में लेकर के और घाट पे आ जाते हैं। कहते हैं कि सुन राहु के उमर तू सेखी मारे आए, सालिग्राम तेरा आज मैं तेरे विद्वानपन को देखूंगा। सब कहने लगे कि आज तेरा सालिग्राम तरेगा या मेरा तरेगा, ये आपकी और हमारी आखिरी बहस है। क्या कहने लगे रविदास जी कि महाराज इतना और मेरे को मति सताओ, मैं विद्वान नहीं हूं। क्या कहने लगे कि सुनिए महाराज कि एक दिन बने मेरे पति के सुनने वाले जिसको कहते हैं कि माया रूपी संसार को घेरे हुए माया, उसको गड़ैया कहते की रानी ने केरी जायो और काऊ भेड़िया के हाथ पर वो भेड़न बीच लाए चुकायो। भूल गया कुल की मर्यादा मत भंग वही जब घास चरायो और सुंदर आत्म ज्ञान बिना जाने ब्रह्म को छोड़ के जीव आयो। महाराज आप ब्रह्म हो, कहते हैं कि विद्यु बिड़े संपन्न ब्राह्मणे गवे हस्तनी और सुनत सेवा सुपाकिचम पंडिता सो समदर्शना। ये विद्वान लोग कहते हैं श्लोक कि बिगाड़े आप मुझे इतना विद्वान मत ही जानो, जो ब्रह्म को पहचानता है वो ब्रह्म है, जो ब्रह्म को नहीं पहचानता वो जीव है। महाराज मैं सालग्राम को क्या तरा सकता हूँ, क्यों कि मुझ में शक्ति नहीं है इतनी। तो कहने लगे अरे आज तक तो तेरी शक्ति थी, लेकिन आज तेरी शक्ति कहाँ गई है, बता दो सही। अब तो रविदास जी नैनों में आंसू भरे हुए क्या कहने लगे कि भगवान आज मेरी लाज को कौन बचा सकता है, न मेरे माँ न मेरे बाप न मेरे कुटुंब न मेरे संबंधी कोई नहीं है। तो भगवान से क्या विनय करते हैं कि भगवान आज तुम ही लाज बचा सकते हो और कोई भी मेरा सहारा नहीं है। सहार में रो
विधि तो सहारो नहीं मिलता मुझको तुआरो। भगवान मैं किसके सहारे जीऊंगा? आज मेरी बात खराब होती है। तो भगवान से क्या कहने लगा कि भगवान रविदास भक्त तो तेरी बाट विधाता है। और क्या कहने लगा कि भगवान मैं किसके सहारे जीऊंगा? मैं अपने प्राण को खोवा, मैं अपने प्राण को खोवा, सब दुनिया दोस्त हुए ये भगवान तेरा कहां पर है और किस भगवान को टेरता है? तो क्या कहने लगे कि महाराज भगवान सर्वव्यापी है, आपके शरीर में, मेरे शरीर में, सारे जगत में उसी का करिश्मा है। और क्या कहने लगे अरे मत मारो बोली की चोट, पंडित क्यों मन में घबराते, मत मारे मत मारे बोली की चोट, पंडित मेरे सब में लगी जागी, मत मारे
ढोलक की चोट, पंडित मेरे बदन में लग जाएगी मत मार भोली की चोट, पंडित मेरे बदन में लग जाएगी। ये मत मारो भोली की चोट, लग जाएगी है राम, लग जाएगी, लग जाएगी मत मारे भोली की चोट, पंडित मेरे बदन है, मेरे बदन में लग जाएगी मत मारे भोली की चोट, पंडित मेरे बदन में लग जाएगी। इस तरह से रविदास जी बड़े कोमल स्वर से कहने लगे कि महाराज मेरे गोली की बोली से घायल मत कीजिए, और बोली की गोली कलेजे से पार होती है। इधर में पंडित जी क्या कहने लगे कि आए, अरे आए पंडित ज्ञानी ध्यानी, सालग्राम तेरा रे, सालग्राम तेरा रे, हाथ में सालग्राम तेरा रे, आए पंडित ज्ञानी ध्यानी, सालग्राम तेरा रे। आज ना सुनने लायक कथा है। और कैसे आते अपनी पोथी पत्ता ताप बगल में गीता भागवत न्याय, पोथी पोथी पत्ता ताप बगल में गीता भागवत न्याय। और क्या किया, और सालग्राम धरे गंगा तट, पत्र सुनाए। क्या करने लगे, अरे के पड़े पड़े धरन छिड़के रहे पानी, सालग्राम तेरा रे आए। आए पंडित ज्ञानी ध्यानी, सालग्राम तेरा रे आए, पंडित ज्ञानी ध्यानी, सालग्राम तेरा रे। और क्या किया, मनुस्मृति भागवत और पुराण, ये अपार लीला है इसकी, इसकी कोई भी पार नहीं पा सकता। और उनको लेकर के गंगा तक रख देती हैं। और क्या करने लगे, लौंग धूप से करे आरती, घोड़ी नारियल लाए, गंगा तट पे रोड़ी और धूप चढ़ा करके बड़े प्रेम से गंगा महारानी का स्मरण करने लगे। और छोटी सी एक बजत घाटरी क्या बजाने लगे, एक टुनटुनी, लंबे से रखा लगाए, छोटी सी एक बजत घाटरी, लंबे से रखा लगाए, पड़े पड़े क्या करने लगे, अरे के महिमा तीन लोक में जानी, सालग्राम तेरा रे आए, आए पंडित ज्ञानी ध्यानी, सालग्राम तेरा रे। जब सालग्राम राम कराने के लिए तैयार होते हैं तो भक्त रविदास क्या कहने लगा कि महाराज मेरे पास कोई भी करिश्मा और जादू नहीं है, मैं किस तरह से आपसे पार पा सकता हूँ, मैं तो हार चुका और आप जीत चुके। तब तो कहने लगे कि आज तक तो हारे नहीं,
आज तक तो हारा नहीं, लेकिन आज कैसे हारता है? अरे भक्त श्री रविदास तुरंत गंगा से ध्यान लगावे, भक्त श्री रविदास तुरंत गंगा से ध्यान लगावे। और तेरा सुना गंगा महारानी है, तेरा सुना गंगा महारानी तुमसे ध्यान लगावे। जाके नैनन बरसे पानी, काले राम तेरा वे। और क्या किया? गंगा तक पहुंचे आए के झोली नहीं उतारे, अरे नैन जल छाया। तेरी रविदास कुमार जब गंगा से अरे पंचो ध्यान लगाया, रविदास कुमार जब गंगा से है पंचो ध्यान लगाया। और क्या किया? के मूर्ति उर में धारी करे तो प्यार, अरे प्रभु गुण गायो, प्रभु गुण गायो। इन सब पंडित के हृदय में जब राम नाम गुण गायो, पंडित के हृदय में जब राम नाम गुण गायो। और क्या करते हैं? रेती से, अरे रेती से कुम्हर उठाई, रेती से कुम्हर उठाई। नया पत्थरा अंदर लगाई, रेती से कुम्हर उठाई। क्या किया? एक पत्थर लेकर के उसे ही भगवान की मूर्ति कहने लगा कि ये भगवान आपकी मूर्ति है, मैं आपकी शरण में हूँ, या तो इसको पहली पार कर दे या इसको डुबा दे। जाके नैनन नीर जो चावत हुए, रघुवर के ध्यान लगावत हुए। जाके नैनन नीर चावत हुए, अरे से ध्यान लगावत हुए। और रो रो के क्या करने लगा? मेरी पैर सुनो भगवान नाव मेरी चोर में घूमी चली, मेरी पैर सुनो भगवान नाव चोरे में घूमी चली, मेरी पैर सुनो भगवान नाव चोरे में घूमी चली, मेरी पैर सुनो भगवान नाव चोरे में घूमी चली। भगवान से विनय करने लगी कि भगवान अब मुझे तुम दर्शन नहीं दिखाओगे तो मैं अपने प्राणों को त्याग दूंगा। और गंगा माँ से कहने लगा कि गंगा माँ आज मैं अपनी जिंदगी को त्याग दूंगा अगर आपने मेरी लाज नहीं बचाई तो, क्योंकि तुमने मेरी सब जगह लाज बचा दी, लेकिन एंड टाइम पर और लाज नहीं बचाओगे तो मैं अपने प्राणों को त्याग दूंगा। क्या करने लगे? गंगा जी में धस करके और क्या करने लगे रविदास जी? इधर में और सब विद्वानों ने, सब विप्रों ने अपने अपने सालग्राम जल के अंदर छोड़ दिए, तो जल में सालग्राम काट के वो तैरने लगे। और रविदास जी अपने हाथ में उस पत्थर को लेकर के जल में धस जाते हैं और जल में क्या काम करने लगे?
हमारी तू है विधाता सब दुनिया का स्वामी करना नैया हमारी अब तू है विधाता है सब दुनिया का है करना महाराज लाज बचा दे दर्द दिखा दे लाज बचा दे दर्द दिखा दे नहीं दुनिया से तेरा भक्त जागा नहीं दुनिया से तेरा भक्त जागा और क्या करने लगे लोहिया को लेकर कर में जब गंगा जी में वो धस गए और रो रो के श्री रविदास जी गंगा से ऐसे कह रहे गंगा माँ से क्या कहने लगे तेरा सहारा गंगा मैंने भली अपना तनु मन अर्पण किया है गंगा माँ मैंने भी आपकी और तन और मन अर्पण कर दिया और क्या कहने लगा यस ये तुम्हारा कोई ना हमारा यस ये तुम्हारा कोई ना हमारा तेरा भक्त अब प्राण गवाया भगवान के नाम से और गंगा महारानी के नाम से जब उस शिला को वो पत्थर को लेकर के और जल में दसते हैं और जल में क्या करते हैं कि दोनों हाथ में लेकर के भगवान का सुमरण करके उसे जल में डुबोने लगे कि डूब जाएगी या उछड़ जाएगी उसे जल में दोनों हाथ में लेकर के जब एकदम नीचे को हाथ करते हैं तो क्या होता है अरे शिला बन गई दीवानी अरे शिला बन गई दीवानी जल में तेरा नीचे लावत देख करके चरित्र को भगवान के को और क्या करने लगा भाई साहब रविदास जी और किस तरह से भगवान से विनय करने लगे मेरे घटकी तूने मेरे घटके अंदर की जानी सिला हो मेरी गई बात तुम्हारी जब सिला तिरने लगी रविदास जी जय जयकार मचाने लगे उनके साथी भी जय जयकार मचाने लगे इधर में क्या हुआ अरे डूबे डूबे रे विप्रण के सालिग्राम अरे डूबे डूबे रे विप्रण के सालिग्राम अरे लोढ़िया तेरे गई रघुनाथ
देखे कि सालग्राम डूबने लगे, क्या वो तो बहते हुए चले जा रहे। तो क्या होता है कि कछु डूबे कछु बहे धार में, कछु गोता रहे खाए, कछु चकमक फिर रहे भोर में, पलट पलट ले जाए। क्या हुआ कि उलट पुलट हो रहे हैं, जैसे किसान, जैसे मसान नीचे पड़े, ऊपर पड़ती है, नीचे नीचे। जैसे मसान किसी पुरुष को खींचता है और वैसे ही नीचे को मुंह और ऊपर को 5 सालग्राम जी कहने लगे सबके। ओहो लगी लगी बिकन के सूख गए मुख की चाँद, अरे लड़िया तेरी गई रविदास में, अरे तेरे बेमन की बात में, अरे लड़िया तेरी गई रविदास में। भक्त रविदास कहने लगे कि अब अपने अपने सालग्राम को लौटा ले। तो सालग्राम काय को लौटते हुए तो बहते हुए चले जा रहे धार के सामने। जब धार के सामने बहते हुए जाते हैं तो बेचारे घबरा गए और रविदास जी कहने लगे कि अपने अपने सालग्राम को लौटा लो तो मैं जानूंगा कि आप भक्त हैं। जब सालग्राम जी उनके नहीं लौटे, वहां पर ब्रह्मा विष्णु महादेव जी आ जाते हैं और गंगा महारानी प्रकट होती हैं और सब भक्त देखने लगे और दर्शन पाकर के बड़ी खुशी हुए। सजनों, ये लीला आपके सामने ही समाप्त होती है। साथियों, इसके गायक व लेखक पातीराम जी निवासी हेतमपुर और जो ढोलक पर हैं वो राम प्रसाद जी। बजाओ